সামাজিক যোগাযোগ মাধ্যমে বিভিন্ন গুরুত্বপূর্ণ বিষয় নিয়ে নিজের মতামত জানিয়েছেন ত্রিপুরা মথা দলের সুপ্রিমো প্রদ্যুৎ কিশোর দেববর্মন। 10,323 শিক্ষকদের সমস্যার সমাধানে নিজের কর্তব্য এবং শিক্ষকদের প্রতি তাঁর দায়বদ্ধতার উল্লেখ করে প্রদ্যুৎ কিশোর দেববর্মন বলেন, এই ব্যাপারে দেশে প্রখ্যাত আইনজীবী কপিল সিব্বলের সঙ্গে তাঁর বৈঠক হয়েছে। চাকরিচ্যুত শিক্ষকদের পক্ষে কপিল সিব্বল আদালতে মামলা দায়ের করবেন উল্লেখ করে ত্রিপুরা মথা চেয়ারম্যান জানিয়েছেন, কপিল সিব্বলের ফিস সহ যাতায়াত খরচ ব্যক্তিগতভাবে বহন করবেন তিনি। হামারা আজ মিটিং হুয়া থা, এক দিন কাল রাত ভি মিটিং হুয়া থা, আজ ফির সে হোগা শ্রী কপিল সিব্বল সে। ও ইন্ডিয়া কে প্রবাবলি টপ 3 বা 4 লয়ার্স সে হ্যায়, बहुत नाम मतलब कि सबसे बेस्ट लॉयर्स में है इंडिया में, और उन्होंने अग्री किया है कि हमारे जो 10,323 के जो अफेक्टेड टीचर्स हैं उनके लिए वो केस फाइट करेंगे। ये बहुत बड़ा चीज़ है। मैंने कमिटमेंट दिया था अपने लोगों को कि इन लॉयर का पूरा फीस, इनका ऊपर आने जाने का खर्चा मैं देखूंगा, और मैं अपने पॉकेट से कर रहा हूं, इससे ADC का 1 रुपया नहीं है। मैंने अपने तरफ से ये किया है क्योंकि मैं चाहता हूं कि हमारे जो त्रिपुरासाज है, जो त्रिपुरा के लोग हैं, आम जनता है, उनको फायदा हो, और जो कष्ट हमारे 10,323 टीचरों से उनको हुआ है, बहुत लोगों ने सुसाइड किया है, बहुत लोगों का नौकरी चला गया, बहुत लोग मर चुके हैं, मैं चाहता हूं कि उनको इंसाफ मिले। कपिल सिब्बल जी जो हिंदुस्तान के टॉप 3-4 लॉयर्स में हैं, उन्होंने हमारा केस फाइट करने के लिए स्वीकार कर लिया है। इसके बाद हम फिर से जाएंगे, फिर से और एक बार आज उनके जूनियर्स के संग, उनके काउंसिल के संग हमारा बात होगा, और मैं आशा करता हूं कि ये जो केस है इससे हमें रिलीफ मिलेगा। मैंने कमिटमेंट दिया था और ये कमिटमेंट का जो मेरा ड्यूटी है, मेरा कर्तव्य है, वे मैं पूरा कर रहा हूं। मैं फिर से बोलना चाहता हूं, आप এই মামলা 10,323 শিক্ষকদের স্বস্তি প্রদান করবে বলে উল্লেখ করেন প্রদ্যুৎ কিশোর দেববর্মন। চাকরিচ্যুত শিক্ষকদের ন্যায় বিচার দেওয়ার জন্যই তাঁর এই প্রচেষ্টা বলে জানিয়েছেন তিনি। সম্প্রতি জনজাতি মোর্চা এবং ত্রিপুরা মথা দলের সমর্থকদের মধ্যে রাজনৈতিক উত্তেজনার প্রসঙ্গেও মূল্যবান মতামত জানিয়েছেন ত্রিপুরা মথা দলের সুপ্রিমো। হিংসার রাজনীতির তীব্র বিরোধিতা করে প্রদ্যুৎ কিশোর দেববর্মন জানিয়েছেন, একজন ত্রিপুরাসা আরেকজন ত্রিপুরাসাকে মারলে তাতে সমগ্র ত্রিপুরাসা জাতিরই ক্ষতি হবে, তার কাছে দলের চেয়ে জাতি অনেক বড় বলে মন্তব্য করেন ত্রিপুরা মথা সুপ্রিমো। এই জায়গায় মে জনজাতি মোর্চা ও মথা কা থোড়া তনাব রহা, মে সবসে এক হি বাত কেনা চাহতা হুঁ, জো জনজাতি মোর্চা হ্যায় ও ভি ত্রিপুরাসা হ্যায়, জো ত্রিপুরা মথা হ্যায় ও ভি ত্রিপুরাসা হ্যায়। भाई भाई को मारने से नुकसान त्रिपुरासा का होता है, कोई पार्टी का कोई मतलब नहीं रहता। शायद बहुत लोग पार्टी को जाति से ज्यादा प्यार करते हैं। मैं त्रिपुरा मोथा का चेयरमैन होने से भी सबसे पहले बोलना चाहता हूं कि मैं अपने जाति को अपने पार्टी से ज्यादा प्यार करता हूं। तो भाई भाई के संग फाइट करने से बहुत बाहर के लोग हंसते हैं। प्लीज मैं फिर से, ये कल्चर को खत्म कीजिए। ये जो कहीं में कोई किसी को मारना, पीटना, पत्थर फेंकना, कहीं में मैंने एमपी में देखा कि किसी ने कहा कि महाराजा का डेथ होना चाहिए, मेरे दुख लगता है, लेकिन मैं ये भी जानता हूं कि चाबी लगाने वाला त्रिपुरासा नहीं है, बाहर का कोई और है। त्रिपुरासा सिर्फ ये करता है, लेकिन अगर त्रिपुरासा को कुछ मिल सकता है तो मैं सबसे पहले मरने के लिए तैयार हूं। एटलीस्ट मुझे, मेरा मृत्यु तो आपके भलाई के लिए आएगा, ये बात आप समझ लीजिए। रहा बात कि अभी थोड़ी देर के बाद ADC भी शायद प्रेस कॉन्फ्रेंस करेगा अगरतला में। ADC ते काउंसिल भवन निर्माण सह फंडिंग নিয়ে প্রদ্যুৎ কিশোর দেববর্মন বলেন, এই ব্যাপারে উন্নয়নমূলক কাজে যে সমস্ত অর্থ বরাদ্দ করা হয়েছে তা রাজ্য সরকারই করেছে এবং এই অর্থ রাজ্য সরকারের কাছেই রয়েছে, ADC-র কাছে কোনো অর্থ নেই। দুসরা আরোপ থা কি 10 করোড় স্যাংশন কিয়া গিয়া হ্যায় কাউন্সিল ভবন কে লিয়ে, আর হামনে ইসকো শিলং মে শিফট কিউ কিয়া। আপ কভি আপনে চিফ সেক্রেটারি সে হি বাত পুছ লিজিয়ে, অভি তক এক পয়সা নাহি মিলা 10 করোড় সে, ইয়ে রুপে মেওয়ার কে টাইম মে ভি আয়া থা, ইয়ে পয়সা অভি ভি স্টেট গভর্নমেন্ট কে পাস হি হ্যায়, ADC কে পাস নাহি আয়া হ্যায়। দুসরা বাত হ্যায়, ইয়ে জো জমিন শিলং মে থা, 99 গভর্নমেন্ট নাহি হামে রুপে দিয়া হ্যায়, ये 10 करोड़ का रुपया नहीं है, स्टेट गवर्नमेंट ने हमें रुपया दिया था ट्रांजिट गेस्ट हाउस बनाने के लिए,
क्योंकि वहां में हमारे जो लोग आते हैं, जो बीमार होते हैं, जो पढ़ाई के लिए आते हैं, उनको रिपेयर करने के लिए स्टेट गवर्नमेंट ने ही हमें अप्रूवल दिया है। स्टेट गवर्नमेंट ত্রিপুরাল্যান্ডের দাবি সহ রাজনৈতিক মতামত নিয়েও সামাজিক মাধ্যমে গুরুত্বপূর্ণ বক্তব্য রাখেন প্রদ্যুৎ কিশোর দেববর্মন। জানান, ত্রিপুরাসা জাতির অস্তিত্ব এবং ভবিষ্যৎ প্রজন্মের স্বার্থে ত্রিপুরাল্যান্ড গঠন করা জরুরি। এই প্রসঙ্গে কোনো ধরনের আপোষ করা হবে না বলে উল্লেখ করে দাবি পূরণে সাংবিধানিক সমাধানের পথ খুঁজে বের করার আহ্বান রাখেন ত্রিপুরা মথা দলের চেয়ারম্যান। দেখিয়ে মে আপকো একবার বল রহা হুঁ, आज का ত্রিপুরাসা बहुत अच्छा है, ईमानदार है, लेकिन बेवकूफ नहीं है। हमारे पास भी सोशल मीडिया है, हमारे पास भी अब तरीका है कैसे जानने के लिए कि क्या ठीक है और क्या गलत है। और इस बार ত্রিপুরাসা ने माइंड मेकअप कर लिया है कि हम इस बार अपने लिए, अपने भविष्य के लिए, अपने नेक्स्ट जनरेशन के लिए, अपने सर्वाइवल और एग्जिस्टेंस के लिए, ये जो शब्द मैं इस्तेमाल कर रहा हूं, सर्वाइवल एंड एग्जिस्टेंस के लिए, हम अब थोड़ा सा लेन देन करके अपना भविष्य को खतरे में नहीं रखेंगे। आपको अगर कुछ करना है तो आप जाके प्लीज अपने स्टेट गवर्नमेंट से या नेशनल गवर्नमेंट से, जो सेंटर में बैठा है, उनसे आप डिमांड कीजिए कि आप ত্রিপুরাসা को क्या कॉन्स्टिट्यूशनली, संविधान के अंदर आप ত্রিপুরাসা को क्या दे सकते हैं। आप वो कीजिए, आप अपने गवर्नमेंट को प्रेशर कीजिए कि हम ত্রিপুরাসা लोगों को क्या मिल सकता है, आप वो जाकर। ধর্মগত এবং জাতিগত রাজনীতির বিরুদ্ধে নিজের স্পষ্ট মতামত ও জানিয়েছেন প্রদ্যুৎ কিশোর দেববর্মন। को टारगेट किया जा रहा है, कहीं में क्रिश्चियन को टारगेट किया जा रहा है, कहीं में हिंदू के खिलाफ कि तुम अच्छे हिंदू हो और तुम खराब हिंदू हो, कहीं में बुद्धिस्ट को कुछ और बोला जाता है। आप ऐसा राजनीति मत कीजिए। एक गांव में जो मेरा बुरा करता है, ठीक है, अगर आपको लगता है कि मैं मर जाऊं तो आपको कुछ मिलेगा तो मार दीजिए मुझे। मुझे पहले भी बहुत बेइज्जत किया गया है। मुझे पॉलिटिक्स करने के लिए, मैं पैसा कमाने के लिए नहीं आया पॉलिटिक्स में। मेरा बहुत बेइज्जती हुआ है, लेकिन मैंने ये सब बेइज्जती सहा है क्योंकि मुझे लगा कि ত্রিপুরাসা को कुछ मिलना चाहिए। अगर आपको लगता है कि मुझे मार के, मुझे मेरा परिवार को बदनाम करके, मेरे ऊपर थूक के, मेरे ऊपर गाली बककर आपको ত্রিপুরাসা को कुछ मिल सकता है तो कर दीजिए। मैं रेडी हूं, मैं सामने हूं। सोचना आपको है कि चाबी आपको किसने लगाया और आपने क्या किया। आई लव ऑल ऑफ यू ऑल, गॉड ब्लेस यू। 10,323 टीचर्स को जस्टिस मिलेगा और मैं सिर्फ अपने दोस्त को जो बीजेपी में है बोलना चाहता हूं कि बीजेपी ने आप थोड़ा सा चीफ सेक्रेटरी का होमवर्क अच्छे तरीके से। উল্লেখ্য, দায়িত্বশীল রাজনৈতিক সত্তার পরিচয় দিয়ে বরাবরই হিংসার রাজনীতির বিরুদ্ধে কঠোর অবস্থান নিয়েছেন ত্রিপুরা মথা সুপ্রিমো। বিরোধী দল এবং নিজ দলের সমর্থকদের প্রতিও আন্তরিক আবেদন রেখে উল্লেখ করেছেন হিংসায় যাতে জড়িয়ে না পড়ে কোনো পক্ষই। ব্যুরো রিপোর্ট, আরএ নিউজ।